हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज हम लोग खेलने जा रहे हैं ब्लॉक बैंड गो। और आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। सब्सक्राइब करने के बाद बाजू में एक बार नोटिफिकेशन आएगा, उसके बाद उसको ऑल पर सेट करने के बाद लाइक कर देना। अभी हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं। चलो इस रिवॉर्ड को भी क्लेम कर लेते हैं और इसको भी। तो अभी हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। और हाँ, आपको एक बात बता दो, इसमें फाइनली आ चुका है न्यू हॉर्न। तो ये देखो। और हाँ, मेरे कीज पर नजर में डाला, मैंने कमाई है, खुद की कमाई है। हाँ, मैंने कमाई है कीज खुद। तो अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं मैच। चलो। और मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, ये देखो मेरे पास फ्लेम आ चुकी है। 35 आवर्स है, लेकिन मैंने ये परसों ली थी, परसों। और हाँ, आज शाम 5:30 बजे, आज पक्का 5:30 बजे वीडियो आएगी फ्री फायर की, क्योंकि आज अभी मैं नहीं खेल सकता, क्योंकि अभी फ्री फायर का नवीन अपडेट आया है, इसीलिए। नवीन मतलब ये आ रहा है, क्या बोलते हैं वो, सीजन रैंक आ रही है। चलो अभी हम लोग चलते हैं। अरे क्या, फ्लेम टू रिपेल टू भी चली गई। क्या करते हैं, क्या है। चलो कोई बात नहीं, हम जंग लड़ेंगे। गाइस, अभी मैं कुछ बोलूँगा।
देख तेरा हीरो निकल। कितने 3 HP भाई। एक शॉट में मरेगा। निकल। गाइस इस वीडियो के लिए इतना है। मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।